मेला लगा हुआ है तो मैंने एक ऐसा ट्रैक्टर देखा जो मैंने नहीं देखा था पहले। उम्मीद नहीं थी अपना भारत का भी यहाँ ट्रैक्टर मिल सकता है। ये ट्रैक्टर है महिंद्रा का। तो भाई महिंद्रा के भी ट्रैक्टर है यहाँ। अब कितने हैं ये मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है, लेकिन मैंने पहली बार देखा, बड़ा अच्छा लगा भाई अपने महिंद्रा के ट्रैक्टर को देख के यहाँ। जय राम जी की।